हमारे एक दोस्त हाजी मोहम्मद अली साहब आए हुए हैं। इनकी गर्दन में तकलीफ़ हो गई है, सर्वाइकल रोटेशनल मूवमेंट के अंदर जो रुकावट आ गई है, गर्दन में सख्त तकलीफ़ है। आज हम इस गर्दन की तकलीफ़ को आपको दूर करके दिखाते हैं कि गर्दन की तकलीफ़ को, सर्वाइकल स्पाइन को कैसे ठीक किया जाता है। क्लोज कर। ओके थोड़ा ढीला रखिए, हाथ नीचे। लंबे सांस निकालें, लंबा सांस निकालें। जी सर, कैसी आप तबीयत है? आप बताएं अपने बारे में। अच्छी है इंशाल्लाह, बिल्कुल माशाल्लाह। अब आपकी गर्दन में तकलीफ़ तो महसूस नहीं हो रही? नहीं, बिल्कुल गर्दन को रोटेट करके देखें आप। बिल्कुल सही हो गई है, बिल्कुल ठीक है जी। आप कहाँ से आए हैं? शिव से बड्डा से, चश्मा रोड। हाँ, आपका नाम? हाजी मोहम्मद अली। तो आप इस ट्रीटमेंट से आप मुतमईन हैं? बिल्कुल मुतमईन हूँ, अब बिल्कुल सही है, हल्का महसूस कर रहा हूँ ठीक है। अपने जिस्म को भी, और ये भी सही हो